आइए दोस्तों, आज आपको अमेजन रेन फॉरेस्ट से जुड़ी कुछ खास बातें बताते हैं। अमेजन रेन फॉरेस्ट 55 लाख वर्ग किलोमीटर से भी अधिक क्षेत्र में फैला है, यानी अपने भारत देश के आकार से लगभग 1.5 अधिक बड़ा है। अमेजन रेन फॉरेस्ट में बहने वाली नदी अमेजन नदी दुनिया की दूसरी लंबी नदी है, जिसकी लंबाई लगभग 6400 किलोमीटर है और इस नदी पर एक भी पुल नहीं है। अमेजन को धरती के फेफड़े भी कहते हैं, क्योंकि यह जंगल अकेले धरती के लिए जरूरी कुल ऑक्सीजन का 20% हिस्सा निर्माण करता है। इस जंगल में जानवरों की ऐसी प्रजातियां पाई जाती है जो धरती पर कहीं नहीं पाई जाती। अमेजन वर्षावन के अंदर लगभग 400 से 500 आदिवासी कबीले रहते हैं। उनमें से लगभग 50 बाहरी दुनिया के संपर्क में नहीं है। इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।